हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे वेज कोल्हापुरी। वेज कोल्हापुरी बनाने के लिए मैंने फ्लावर लिया है और 1 कप गाजर लिया है और बीन्स लिया है और हरा मटर लिया है और थोड़े से पनीर लिया है। और मसाला बनाने के लिए खड़े मसाला लिया है, 5 लौंग लिया है और 10-15 खला मिरी लिया है और 1 चक्रफूल लिया है, 5 आरा इलायची है, 1 बड़ा इलायची है और मैंने सूखा कोबरा थोड़ा सा घिस के रखा है और जीरा लिया है, 1 तेज पत्ता और 3 मिर्ची को मैंने तोड़ के रखा है, लाल मिर्ची है और ये दालचीनी है। इसको फ्राई करके पीस के पाउडर बना लेंगे इसका। और ये मसाला के लिए मैंने 2 टमाटर, छोटा वाला 2 टमाटर काट के रखा है और 2 कांदा काट के रखा है छोटा वाला, और लहसुन, अदरक और थोड़े से काजू लिया है। ये सब फ्राई करके ये पीस के लेंगे। मैंने पैन रखा है और इसमें अभी गरम मसाला फ्राई करेंगे, थोड़े से तेल डालेंगे, दालचीनी डालेंगे, चक्रफूल डालेंगे और ये इलायची डालेंगे दोनों, और तेज पत्ता डालेंगे, ये काला मिरी है, लौंग है और ये जीरा है। भूनेंगे थोड़ा। इसमें अक्का धनिया भी डाल सकते हैं, मैं इधर अक्का धनिया नहीं डाला है, धनिया पाउडर यूज़ कर रहे हैं। ये लाल मिर्ची है, कोबरा डाल रहे हैं, अच्छे से भुनेंगे। अभी भुन गया है, इसमें थोड़ा धनिया पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर डाल रहे हैं। अभी गैस बंद कर देंगे, ये भुन गया है सारा मसाला। अभी ये निकाल देंगे, वही सेम पैन में और थोड़ा तेल डालेंगे, गरम हो गया है, काजू डालेंगे, ये लहसुन डालेंगे और थोड़ा सा अदरक डालेंगे, कांदा डालेंगे, कांदा को थोड़ा सॉफ्ट होने देंगे। अब ये टमाटर पे डाल देंगे, ये
सब सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। थोड़ा नमक भी डालेंगे, टमाटर कांदा जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। मैंने यहाँ थोड़ा सा नमक डाला है। ये भुन गए, निकाल देंगे और ठंडा करके इसको भी पीस के पेस्ट बना लेंगे। अभी ये सेम पैन में थोड़ा तेल डालेंगे। ये भाजी है ना, एक एक करके फ्राई कर लेंगे। अभी ये भुन गया, इसमें डालेंगे गाजर और ये बीन्स भी डाल देंगे। इसमें शिमला मिर्ची भी डाल सकते हैं, आपको कौन सा भाजी ऐसा लगेगा तो वही भाजी डाल के भाजी बना सकते हैं। मैंने शिमला मिर्ची नहीं डाला है। ये मटर भी डाल देंगे, फ्रेश मटर है। ये उबाल के भी डाल सकते हैं भाजी, मगर ऐसे डालेगा तो टेस्ट लगता है भाजी का। अब ये बन गया, निकाल देंगे। अभी इसको पीस लेंगे, ठंडा हो गया है। और ऐसा मसाला भी, ये मसाला भी पीस के तैयार कर लेंगे। पहले मैंने यहाँ कढ़ाई रखा है और तेल भी डाला है, तेल गरम हो गया है। अभी हम पीसे थे ना मसाला, वो डालेंगे उसके अंदर। मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे। अभी हम गरम मसाला डालेंगे, पिसा हुआ। अभी ये मसाला पक गया है, तेल भी छोड़ दिया है। इसमें डालेंगे सूखे मसाले। हल्दी डाला है मैं आधा चम्मच, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और 1 चम्मच गरम मसाला डालेंगे। 1 चम्मच गरम मसाला डालेंगे, मिक्स करेंगे। वो मसाला का पानी था ना मिक्सर का, वाटी को यहाँ इसको डालेंगे।
अभी हम इसमें सब्जी डालेंगे फ्राई किया हुआ। और थोड़ा पानी डालेंगे। थोड़ा पकने देंगे भाजी को इसमें मसाले में। ये 5 मिनट के लिए पकने देंगे इसको। पनीर भी डाल देंगे इसमें। आप फ्राई करके भी डाल सकते हैं, ऐसे भी डाल सकते हैं पनीर को। अभी बन गया है, सब भाजी पक गया है इसका। मैंने 1 गिलास पानी डाला था भाजी पकने के लिए। अब ये पक गया है। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। डालेंगे क्रीम, फ्रेश क्रीम है। डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। अब ये भाजी बन गए हैं, सर्विंग बाउल में डालेंगे। ये हरे धनिया, अब इसको सर्विंग बाउल में डालेंगे। ये खाने के लिए रेडी है अभी। इसको सर्व करेंगे। डालेंगे थोड़ा ऊपर से। अभी ये रेसिपी रेडी है खाने के लिए। रेसिपी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।